Oh hey guys, welcome back to Spill the Sass. Like you spill the beans, I spill the sass. Feeling like I haven't done this in forever, which is true. Really sorry, okay? I have been busy with something, which you will get to know soon. It's kind of amazing and I'm really excited for it, but I can't really reveal it right now. So this is my excuse for being MIA on YouTube. I'm really sorry. This is something I've been wanting to do for a while. So as the title reads, I'm getting my future predicted by tarot card reading. Now, do I believe in this? I'm not sure. Am I fascinated? Yes. I've never really gone to anyone to kind of ask them about my future. My mother actually is very fond of all these things. She goes to a lot of pundits and everybody else, and initially I used to get really pissed, but now I take it like it's amusing now. Like I'm like, okay, so what did he say? What am I gonna do? When am I gonna fart? You know, just very, very important questions. Today is gonna be one of those days, but it's just like I am going to ask these questions with a tarot card reader and let's see how that goes. Honestly, when it's good, you know, when the things they're saying are good things, you're like somewhere motivated. And when they say bad things, you're like, ugh, I don't believe in that. Ugh, what the fuck? And you do get affected. So all I'm hoping is that it's not too bad. I mean, anyway, I don't believe in that, but do I not? I don't know, okay? But yeah, before we get into it, please give this video a thumbs up if you enjoy, and in the comments let me know what else should I be asking, or if I should be doing this again or with anybody else, maybe like a pundit or a psychic. I don't know actually, but you let me know in the comments. My dog is crying, so I'm gonna go and get this started and introduce you to the fabulous person that is here to read my future. And subscribe to the channel or else you won't last long. What? No. Or else your future is not in good hands. I can't do this. Okay, see you there. Hi guys. Okay, so this is the reader that I was talking about. By a chance, ये मेरी best friend की mom है. Nepotism rocks, okay. So इनका नाम है रुचि कुमार and ये मेरी favorite auntie है. She's like my second mom in Delhi. And मैंने इनके साथ tarot कभी कराया एक बार कराया था, but actually उस time need इनकी खुद की थी. और अपनी family में tarot card reading करते नहीं है, so that's why she did it. So auntie, आप ये कब से कर रहे हो? 1996 से. Actually, my father died and I didn't have any answers. It's like papa, he was 51 when he died. तो वो खोजने के चक्कर में कि मुझे पता चले कि क्यों इतनी जल्दी कैसे कोई एकदम अचानक से कैसे कोई मर सकता है. तो इस तरह से मैंने करना शुरू किया. And obviously with time, तो practice से तो फर्क पड़ता ही है. तो फिर आपने professionally कब शुरू किया? Professionally तो मैं सालों से ही कर रही हूँ, पर मुझे कोई पैसे देता नहीं है. तो कभी ये नहीं कराया है. मतलब एक्चुअली मैं, मेरी मम्मी को बड़े शौक है ये सब कराने के. लास्ट टाइम भी जब वो आंटी से मिली थी तो पूरी कुंडलियां खुलवा ली थी, तो वो भी करती है. बट टैरो इज हर मेन यूएसपी. या यूएसपी, बाकी कुंडली वुंडली देखना है थोड़ा वो एक्स्ट्रा कर देंगे, इट्स फाइन. वो सब मम्मी ने कराया था लास्ट टाइम इनसे, एंड काफी क्वेश्चंस पूछे थे मेरे और मेरे भाई के बारे में. बट टुडे पहली बार मैं अपने खुद के क्वेश्चंस पूछने वाली हूँ. बचपन में करते थे कि कितने बच्चे होंगे, ये इतनी लाइफ आ रही है उतने बच्चे होंगे. ये बच्चों के लिए नहीं. तो जोक ना, ये होता है आपकी लव मैरिज होगी कि अरेंज मैरिज होगी, तो तेरी मोस्ट लाइकली लव मैरिज होगी. यस. तो फिर शुरू करें. पहले अपने आप को अपनी क्लेंस कर लो. क्लेंस कर लो. सोल को तो क्लेंस कर नहीं सकते, हाथ ही कर लो तो काफी है. कैंडल्स जलानी आंटी? ओके, वाइब क्रिएट हो चुकी है, कैंडल्स जल गई हैं. हम एक बहुत स्पिरिचुअल स्टेट में आ गए हैं. ऑल्सो बाय द वे, ऐसे नहीं बैठा जाता है जैसे आपने मूवीज में देखा ना, वैसे ही बैठते हैं आमने सामने. बट बिकॉज आई ओनली हैव वन कैमरा, थोड़ा चीप प्रोडक्शन है यहाँ पे, तो एक कैमरे के साथ यहाँ पे शूट हो रहा है, इसलिए मैं इस साइड बैठी हूँ. बट अदरवाइज यू गोना सिट ऑन द अदर साइड. ये वाले कार्ड्स और इन वाले कार्ड्स में क्या फर्क होता है? ये बेसिक राइडर वेट कार्ड्स कहलाते हैं. वो जो है वो रिलेशनशिप कार्ड्स होते हैं, बेसिकली उनको गॉडेस कार्ड. मैं इनको दिखा सकती हूँ? दीज
द गॉडेस कार्ड्स विद ये आपको ये इसमें आप कोई प्रेडिक्शन नहीं ले सकते इट्स जस्ट अ हेल्प कार्ड कि इफ समबडी इज फेसिंग सम काइंड ऑफ प्रॉब्लम इन द लाइफ सो वी कैन आस्क फॉर हेल्प फ्रॉम द गॉडेस ऑल अक्रॉस द वर्ल्ड ओके डू यू वांट टू शो दीस कार्ड्स Yeah, these are the just these are the main tarot cards, na? And we also have some crystals here. ये क्या help करेंगे? ये जो भी negativity होती है उसको absorb कर लेते हैं. Deep. मेरे को ही ना कर ले absorb. नहीं तू तो इतनी positive है तो कुछ नहीं होगा. अच्छा अपना नाम बता Dolly. Dolly Singh. Okay Dolly, अपने left hand से one by one मुझे 10 cards देना. Left hand से? Because it's a European technique and Europeans normally left-handed होते हैं तो वही reason है इसको बोलते हैं हम लोग Celtic spread ठीक है Celtic spread हाँ ऐसा होता है ना कि future तो जब आएगा जब वो present में बनेगा तभी पता चलेगा कि मेरी prediction कितनी सही थी या गलत but past normally people know like everybody knows कि past में क्या हुआ तो it gives you a little bit you know vague picture of your past so that you can have a You know, faith on me कि हाँ जो बताएगी सही बताएगी तो इसमें ये है कि पास में फॉर द पास फोर मंथ्स जो तेरी मन की इच्छाएं थी जो तेरे एक गुड डिजायर थी तेरी लाइफ में वो तेरी पूरी हो रही है पिछले चार महीने में लेकिन आजकल एट प्रेजेंट लाइक फॉर टुडे वी कैन से कि तुझे कहीं बहुत ज्यादा प्रॉब्लम हो रही है किसी चीज में कुछ नया शुरू किया है लाइफ में कोशिश मतलब हो गई आज से शुरुआत हुई है किसी एक नई चीज की ये क्योंकि आज पास्ट एंड फ्यूचर है इट्स लाइक दैट ओके तो वो है तेरे को दिमाग में दो डर हैं बहुत इंपॉर्टेंट एक तो जो तू पैसे कमा रही वो कहीं गलत ना पहुंच जाए या कहीं गलत खराब ना हो जाए तेरे से संभाल पाए उनको पैसों को और दूसरा तेरे को डर है कि जो तू मेहनत कर रही है इतनी वो मेहनत तेरी चलती रहे ये काफी आई गेट स्केयर्ड हाँ ये तो हो गया पास्ट एंड प्रेजेंट अब फ्यूचर की बात है तो नेक्स्ट जो कमिंग सिक्स मंथ्स हैं उसमें एक तो तेरा ओवरसीज ट्रैवल है बहुत शोर शॉर्ट मेरे हिसाब से कम आने वाले 6 महीने में तो 3 बार तो जाएगी ही जाएगी बाहर हाँ मैं तो जा रही हूँ श्रीलंका वो तो मुझे भी पता है पर उसके अलावा ठीक okay, okay, cool. है बिकॉज ये प्रोफेशनली जाने का है प्लेजर ट्रिप की बजाय मेहनत से लेकर बहुत थक जाएगी बहुत परेशान होगी तो स्टार्ट रिजुविनेटिंग योरसेल्फ बिकॉज वो फिर देखो प्रॉब्लम ना क्रिएट करे फर्दर मतलब ये वो ज्यादा है जो बहुत जरूर से ज्यादा परेशान हो चुका है थक गया है काम कर करके तो यू हैव टू लाइक ऑब्वियसली रिटायर फॉर सम टाइम के तसल्ली से बैठ लव लाइफ में गड़बड़ होने वाली है जैसे कि क्या कुछ झगड़ा वगड़ा होएगा ओके हेल्थ रिलेटेड ठीक है तू बिल्कुल ठीक है अब हम पूछेंगे क्वेश्चंस तुम एक क्वेश्चन पूछ के 3 कार्ड उठाओ एंड आई गिव यू द आंसर माय फर्स्ट क्वेश्चन इज विल आई हैव अ हैप्पी लाइफ इज माय क्वेश्चन विल आई हैव अ हैप्पी लाइफ मैं कार्ड ऐसे उठा रही हूं जैसे मैजिशियन को उठा के देते ना दिखने नहीं चाहिए By the way, जिसकी बॉडी आपको थोड़ी बहुत दिखती है बीच बीच में दिस इज चेतु जो हमारे क्लोजअप्स रिकॉर्ड करने आए हैं हाय बोल दे हेलो अब ये जो तेरा क्वेश्चन था बेसिकली कि विल आई हैव अ हैप्पी लाइफ सो यू हैव प्रोटेक्शन ऑफ एंजल्स ओवर यू सो यू वोंट हैव एनी प्रॉब्लम इज जस्ट कि तेरे पास कुछ जैसे बीच बीच में एक जर्क्स लगते रहेंगे पर ऐसा नहीं है कि तेरे पास हैप्पीनेस की कमी होगी या कुछ होगी शांति होगी तेरे पास पीस होगा चैन होगा वैसे तो है ही है हर तरह से अच्छा है इट्स एवरीथिंग इज गुड Next question is, will my career be as flourishing as I think it will? Like, my career, jis hisab se main chahti hoon, us hisab se aage jayega ya kuch setbacks ho sakte hain? This one card with a face palm, she's like crying or something. Haan, because ye tujhe lag raha hai ki abhi it's not going the way you want at present. Peeche tere ko tha, 2 mahine pehle tak bhi tere liye tha ki haan, bahut achha ja raha hai. बट एट प्रेजेंट तुझे स्टेगनेंसी या जैसे वो एक फीलिंग आ रही है लेकिन ऐसा कुछ नहीं है तेरा जो है इससे आने वाले 6 महीने में कम से कम 50% इम्प्रूवमेंट तो और हो चुकी होगी ओके कूल थैंक गॉड तो बेसिकली ये होता है कि ये जो बीच वाला कार्ड इज योर प्रेजेंट वाला कार्ड एंड दिस इज द पास्ट एंड दिस इज द प्रेजेंट एंड फ्यूचर प्रेजेंट मींस 4 डेज आगे पीछे ओके लाइक हाँ मतलब टुडे से 2 डेज इधर 2 डेज उधर ओके अब मुझे थोड़ा थोड़ा समझ में आ रही है थर्ड क्वेश्चन इज विल आई मेक
good money, and I don't want like too much money in life, but like itna to have a comfortable life for myself and my parents. Like nobody has too much money except abhi aajkal Jeff Bezos hai. Kabhi Mark Zuckerberg ho jata to change hota rehta hai. Uske alawa sabke paas kam hi hai. हाँ मतलब तुम्हारी इच्छाएं तो कभी खत्म नहीं होगी बट कमी है. विल आई हैव अ कंफर्टेबल लाइफ बेसिकली इन टर्म्स ऑफ मनी. किसी ने तेरे पैसे नहीं पे कर रहा है कोई बंदा ऐसा है? कई बार अटक जाते हैं. हाँ वो कुछ अटके हुए पैसों को लेकर तू वरिड है वो ऑलवेज. हाँ लेकिन जो तू चाहती है जैसा तू इमेजिन करती है अपने लिए वो पक्का होगा. डेफिनेटली होगा. The question that everybody waits for, तुम्हारे मोहल्ले वाले, तुम्हारी आंटियां, तुम्हारे मम्मी पापा, तुम्हारे दोस्त सभी तुमसे ये पूछते हैं after a certain age, is के शादी कब होगी? तो मेरी शादी कब होगी? पूछने की शादी next 6 months में हो जाएगी? क्या मेरी शादी जल्द होने वाली है या time? नहीं, अभी तो नहीं हो रही. Okay. अभी नहीं हो रही. कम से कम भी 1-1.5 साल तो मिनिमम है जो नहीं हो रही. बट हो जाएगी ना? हाँ हाँ obviously. obvious नहीं है आजकल आंटी. मतलब it's not like it's a bad thing but मैं चाहती हूँ. not a bad thing. हमने कौन से कोई लड्डू खा लिए? okay ठीक है. coming to my family, मेरी मॉम की तबीयत काफी बिगड़ती रहती है कई बार. तो क्या आने वाले समय में she'll feel better or not? मम्मी ने अभी जो पीछे कोई डॉक्टर चेंज किया था ना तो उस टाइम तो इनका अच्छा हो गया था और अभी लेकिन आजकल थोड़ा सा ढीला चल रहा है उनका. इस टाइम प्रॉब्लम हो रखी है. वो शुरू में थोड़ा असर हुआ था फिर क्योंकि ये कार्ड ना उल्टा दिया तुमने तो वो उसका मतलब होता है कि कुछ गड़बड़ है. लिटिल बिट बट नॉट बिग थिंग. आने वाले टाइम में उनका बिल्कुल ठीक हो जाएगा. उनको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी. हेल्थ वाइज वो बिल्कुल ठीक हो जाएंगी. नाइस चलो गुड न्यूज. हाँ ओके. अब सम क्वेश्चंस जो आप लोगों ने मुझे इंस्टाग्राम पे भेजे थे. द फर्स्ट क्वेश्चन दैट आई गॉट अ लॉट वाज कि मेरा बॉलीवुड डेब्यू होगा या नहीं जल्द. 100% होगा. 100% होगा. तुझे भी बहुत फार साइटेड लग रहा है वो इस टाइम. मुझे तो हाँ मतलब कभी कभार मैं तो देखती नहीं हूँ एक्चुअली ऑनेस्टली स्पीकिंग. आई डोंट नो. नहीं जैसे अगर बंदा इमेजिन करता है तो तू उसको इमेजिन भी नहीं कर रही है इस टाइम. हाँ ऐसा कुछ नहीं है. It's just थोड़ा सा पुश चाहिए तुझे and you'll break the ice. That's not a big thing. और ये पास्ट वाले इस कार्ड का क्या मतलब है? कि तू कभी पहले तो तू करना ही नहीं चाहती थी बॉलीवुड. चलो गुड टू नो. यू गाइस बी हैप्पी. भेजो जरा प्रपोजल्स और ऑडिशंस और ऑफर्स. करण जौहर कहाँ है? वी डोंट नो. ओ द स्टार किड्स को दे रहा है ऑफर. ओके और क्या पूछूं आंटी ये बताओ. सजेस्ट के तो बता क्या पूछूं. और पूछो इतना मत रिकॉर्ड कर. ओके नेक्स्ट क्वेश्चन. हमने रिसेंटली एक घर लिया है. वी आर फाइनली मूविंग फ्रॉम द ब्लू हाउस टू अनदर हाउस. कलर तो मुझे भी नहीं पता अभी बन रहा है. क्या वो इज दैट अ गुड डिसीजन टू गो फॉर? इज इट गोइंग टू बी अ गुड हाउस फॉर अस ओवरऑल और नॉट? इट विल बी अ वेरी गुड हाउस. बहुत मेहनत से लिया है. बहुत परेशान भी हुए कुछ उसको घर को लेने के लिए. लेकिन अब कंफर्टेबल हो अब आराम से हो आने वाले टाइम में इट विल बी अ वेरी गुड डिसीजन. ओके सून यू गाइस विल सी अनदर वीडियो अनदर हाउस टूर. मैं बॉम्बे शिफ्ट करूंगी या नहीं? नहीं अभी नहीं कर रही. नॉट इन नियर फ्यूचर. नॉट इन द नियर फ्यूचर. ओके कूल. वैसे मेरे मन भी नहीं है सो आई एम हैप्पी. आई लाइक दिल्ली. अब मैं थोड़ी फन क्वेश्चंस करती हूँ जो मेरे रैंडमली दिमाग में आ रहे हैं. विल आई हैव अ शो? यस. तुझे एट द टाइम लगेगा कि वो रिस्की है तेरे लिए. ओके पर इट विल बी अ वर्थ टेकिंग रिस्क. कूल देखना फिर मेरा शो. ओके आई वांट टू लर्न ड्राइविंग. हाई टाइम है डॉली. विल आई बी अ गुड ड्राइवर? विल आई बी अ गुड ड्राइवर एंड आई वांट टू लर्न ड्राइविंग लाइक राइट नाउ. सो आई थिंक आई एम गोना स्टार्ट लर्निंग इन फेब्रुअरी. तेरे को तो कितना फायदा है कोई पुलिस वाला चलान भी नहीं करेगा. आई एम डॉली सी. हां यू विल बी अ फाइन ड्राइवर. फाइन लाइक यू विल बी अ गुड ड्राइवर. सी हॉर्स राइडिंग ऑल ऑलरेडी वो मतलब इट्स लाइक लिटरली टेलिंग यू. हां चलो समथिंग आई विल राइड. विल आई हैव किड्स? ऑब्वियसली यू विल हैव किड्स. एनीबॉडी एंड एवरीबॉडी कैन हैव किड्स. अभी साइंस इतनी टेक्नोलॉजी इतनी फास्ट हो चुकी है कि ओ माय गॉड मेन आर हैविंग किड्स. इमोशंस. कभी भी पर्सनल टैरो कार्ड रीडर ना बुलाए. इमोशंस बह जाते हैं. ओके बच्चे से याद है फीबी बड़ी शैतान है.
वो थोड़ा शांत हो पाएंगी या नहीं? वो मेरा क्वेश्चन नहीं है। चेतु का क्वेश्चन नहीं भैया। नहीं, कभी नहीं। ओके देन, मैं ही थोड़ा सीख लेती हूँ शांत होना उसके सामने। एक क्वेश्चन रह गया, व्हाट ब्लेसिंग्स कार्ड्स आर गिविंग मी? व्हाट ब्लेसिंग्स आर द कार्ड्स गिविंग मी इन 2020? नंबर वन, यू हैव टू बी रियली केयरफुल व्हेन समबडी गिव यू अ यू नो हेल्पिंग हैंड, जस्ट हैव टू ग्रैब इट। ओके, ध्यान रखना कोई होगा जरूर जो तुझे मदद करेगा तेरे करियर वाइज, बिकॉज ये फर्स्ट टू प्लेसमेंट है, वो करियर की होती है। ओके, तो करियर वाइज कोई तुझे कोई एक हेल्पिंग हैंड या यू नो समबडी विल लेंड यू अ हैंड, यू जस्ट हैव टू ग्रैब इट, दैट्स ऑल यू हैव टू डू एंड यू विल फ्लरिश। सेकेंडली, फैमिली वाइज तेरे लिए बहुत अच्छा टाइम है, बहुत बहुत खुशी का टाइम है, बहुत सब कुछ बहुत अच्छा रहेगा। ओके, थर्डली, पॉपुलैरिटी वाइज मुझे नहीं पता तेरे कितने फॉलोअर्स हैं, पर डबल तो हो ही जाएंगे। ओके, सब्सक्राइब, बिकॉज ये कार्ड भी पॉपुलैरिटी का होता है। फ्यूचर में आया तो डेफिनेटली आने वाले 6 महीने में तेरा पॉपुलैरिटी तो बहुत ज्यादा होगी। चलो, 6 महीने के अंदर अंदर अगर विरल बयानी मेरे आगे पीछे नहीं भाग रहे तो फिर क्या पता 6 महीने के अंदर तेरी सलमान खान के साथ पिक्चर आ रही है। सलमान खान फैन। ओके, नाउ द ब्लेसिंग कार्ड्स। ना, यस, अब इनमें तुझे क्या करना है, ये तूने अपने हाथ से शफल करने हैं। ओह, आई एम वेरी बैड एट शफलिंग कार्ड्स, और ये तो काफी बड़े भी हैं। तीन कार्ड निकाल। पहले आप ऐसे रखते थे, इस बार आप ऐसे रख रहे हो। ये इनका थोड़ा सा डिफरेंट होते हैं। और इसमें पूरा नीचे ही लिखा हुआ है, व्हाटएवर द मैसेज गॉडेसेस आर गिविंग यू ऑन द साइकिल ऑफ योर बॉडी, एनर्जी लेवल एंड इमोशन, इट इज टाइम फॉर अ क्लींजिंग डिटॉक्सिफिकेशन ऑफ योर बॉडी एंड माइंड। सी हाउ प्रिसाइज इट इज, यू आर अ सप्लायर फॉर टुडे एंड ऑल ऑफ योर टुमॉरोस, सो डोंट वरी। ओके, तो इसमें हमें तीन ही निकालने होते हैं। हाँ, बस दैट्स इट। ओके, these are just the help cards basically. Okay, all right guys, that was it. मेरे को अपना future पता चल गया है, उसके साथ क्या होगा क्या नहीं, let's see how correct this is going to be. बाकी please reach out to her if you want to get this done. She is based out of Delhi, but she also does it online. तो अगर आप कहीं और रहते हैं, कहीं और से करवाना है, you can definitely reach out to her. She can do it on Skype. को phone पे भी करते हैं? फोन पे भी करते हैं, बट हाँ, अगर आपको ऐसे कुछ करवाना है तो प्लीज रीच आउट टू हर। मैं भी अपनी पावर यूज करूंगी अब अपने बेनिफिट के लिए और अपने लोगों के बेनिफिट के लिए। ओके, सो लेट हर नो, आई एम गोना पुट ऑल हर डिटेल्स इन द डिस्क्रिप्शन, एंड इफ यू आर फॉलोइंग मी ऑन इंस्टाग्राम, आई विल पुट हर चैनल अक्रॉस, उनका प्रोफाइल डाल दूंगी, एंड यू कैन डेफिनेटली डीएम हर एंड रीच आउट टू हर। दैट्स इट, एंड बताओ नेक्स्ट क्वेश्चंस, अगर मुझे ये दोबारा कराना है, व्हाट शुड आई बी आस्किंग, बिकॉज आई रियली फेल शॉर्ट ऑफ क्वेश्चंस दिस टाइम। मुझे नहीं पता मुझे क्या सब पूछना चाहिए और क्या नहीं पूछना चाहिए, सो नेक्स्ट टाइम बताना क्या करना है क्या नहीं, एंड इन द कॉमेंट्स लेट अस नो व्हाट यू थॉट ऑफ द वीडियो। वी विल सी यू नेक्स्ट टाइम, बाय।